आपने कभी सोचा कि आप कटहल की सब्जी जिसे आप काटना या बनाना बहुत ही ज़्यादा झंझट का काम समझते हो, ये आप इतना इजी वे से बना सकते हो। कटहल की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये आधा किलो कटहल लिया है और मैंने ये मार्केट से ही कटवा के लेके आई हूँ। अगर आप मार्केट से नहीं आपने कटहल कटवाया, आप साबुत कटहल लेके आए हो, तो आप हाथ के ऊपर तेल लगा के और चाकू के ऊपर तेल लगा के उसे काटिए। नहीं तो उसमें से जो वाइट वाला जो एक लेस सा लिक्विड निकलता है वो आपके हाथों से चिपक जाएगा। तो अब मैं इसे इस प्रकार से काट लूँगी। हमने ज़्यादा पतले पतले पीसीज नहीं करने, कुछ तो आधा तो इसमें से कटा ही हुआ है। ये मैंने सारा कटहल काट के कर लिया है तैयार। तो अब हम इसे पानी में 1-2 मिनट के लिए बॉईल करेंगे। तो अब ये पानी हो गया तेज गरम, तो इसमें मैं डालूंगी 1/4 चम्मच हल्दी, 1/2 चम्मच डालूंगी इसमें नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिए, और जब तेज गर्म पानी हो आप तभी इसमें हल्दी डालिए। और इसके बाद इसमें डाल देते हैं कटहल। हमने इसे गलाना नहीं है, बस हल्का सा हमने इसे बॉईल ही करना है। ये कटहल बॉईल होना शुरू हो गया तो इसे हिलाते जाएंगे। अब गैस की फ्लेम को मीडियम पे कर देंगे। अब ये अच्छी तरह से बॉयल हो चुका है, तो इससे डाल के इस स्ट्रेनर में हम छान लेंगे। ये मैंने गैस पे रख दिया है कढ़ाई, और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे कर देंगे और इसमें डाल दूंगी ऑयल। इस ऑयल में हम कटहल को फ्राई करेंगे। ये आप देखिए, इस प्रकार से ये ब्राउन हो जाना चाहिए। इसे निकालते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। हम कटहल कढ़ाई में डालेंगे ऑयल में, तो हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे कर देंगे। अब सारा कटहल हो चुका है फ्राई, इसे निकाल रहे हैं। अब मैंने ये कुंडी सोटा लिया जिसमें हम पुराने टाइम में लहसुन और अदरक को अच्छी तरह से इसे मैश करते थे, तो वो मैंने लिया है। मैंने एक पूरी गट्ठी लिया लहसुन की। इसमें लहसुन और अदरक ज़्यादा पड़ता है, अदरक मैंने डाला है, और 2 डाली है हरी मिर्ची। इन्हें अच्छी तरह से इसमें कूट लूँगी। लीजिए, ये हो गया अच्छी तरह से तैयार। इसे रखते हैं एक साइड पे। ये देखिए, ये मैंने एक कढ़ाई को रखा गैस के ऊपर और इसमें एक कड़छी डाला है सरसों का ऑयल। ये सब्जी सरसों के ऑयल में बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है। तो इसमें डालूंगी मैं 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच सूखा धनिया, इसे मैंने क्रश कर लिया है। और इसमें डाल दूंगी ये प्याज। ये 4 प्याज है मीडियम साइज़ के, इसे मैंने लंबा लंबा काट लिया है। इसे हमने ज़्यादा नहीं पकाना, बस इतना ही पकाना है कि ये पिंक हो जाए, हल्का सा इनका कलर चेंज हो जाए। अब सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें कसूरी मेथी। कसूरी मेथी इसमें डालनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कसूरी मेथी डालने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। आप देख सकते हो कि ये प्याज पिंक हो चुके हैं, तो इसमें डाल रहे हैं जो हमने लहसुन अदरक और हरी मिर्ची के रखा है। तो उसे हमने जब ये प्याज पिंक हो जाएंगे, हम मसाले डालने शुरू करेंगे, तब इसमें डालना है, क्योंकि हमने इसका कच्चा जो टेस्ट है वही इसमें रखना है, इसको पकाना नहीं है। सबसे पहले हम इसमें डाल रहे हैं हल्दी। हल्दी डाल देंगे 1/4 चम्मच, से हिला देंगे। मसाले अब डालते जाएंगे और इसे हिलाते जाएंगे। अब मैंने मसाले को थोड़ा सा एक साइड पे किया है, तो इसमें डाल रही हूँ 1 पिंच हींग। ये हमने इसी प्रकार से डालनी है 1 पिंच हींग। अगर हम इस प्रकार से इसमें हम ये हींग डालते हैं तो इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, नमक आप देख के डालिए, क्योंकि नमक हमने पहले भी जब उबाला था इसे तब डाला है। मैंने ये 3 टमाटर, इनको मैंने चॉप करके रखा था। ये आप देख सकते हो कि इसका कितना अच्छा कलर आया। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ गैस की फ्लेम को लो पे करके दही। ये बिल्कुल फ्रेश दही है, घर का जमा हुआ। आप बिल्कुल गैस की फ्लेम को लो करके इसे डालें और इसे फटाफट से हिला दें। अगर आप इसे फटाफट से नहीं हिलाएंगे
तो ये फट भी सकता है। अगर आप चाहो तो आप गैस की फ्लेम को बंद भी कर सकते हो। तो फिर आप इसमें दही डालिए। ये दही डालना इसमें बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दही डालने से इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेक्सचर आता है और इसमें रिचनेस आती है। हम गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम पे, क्योंकि दही अच्छी तरह से मिक्स हो चुके, और इसे अच्छी तरह से पकाएंगे जब तक कि ये मसाले और ऑयल जो है वो अलग ना हो जाए, और इसे धीमी आंच के ऊपर ही पकाएंगे। अब ये मसाला अच्छी तरह से पक चुका है, तो इसमें हम अब पहले डाल देंगे गरम मसाला। गरम मसाला ये 1 चम्मच है। गरम मसाला हम इसमें पहले इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि जब हम सब कटहल को डाल के इस मसाले में मिलाएंगे तो ये अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। और आधा चम्मच डाल रहे हैं हम धनिया पाउडर। तो इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से कर देते हैं मिक्स। तो अब इसमें डाल देते हैं कटहल जो हमने फ्राई करके रखा हुआ है। तो इसे अच्छी तरह से कर देते हैं मिक्स। अगर आप थोड़ा सा ग्रेवी वाला खाना चाहते हो तो इस टाइम में आप इसमें 1 गिलास पानी का डाल के फिर उसे अच्छी तरह से बॉईल कीजिए। जब ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसे इस प्रकार से ज़रूर ट्राई करके देखिए। कटहल और मसाले को एक दूसरे से अच्छी तरह से मिक्स करते हुए गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो पे ही रखेंगे। आप इतना ध्यान रखिए, जब आप मसाले और कटहल को अच्छी तरह से मिक्स कर रहे होगे और कटहल को भून रहे होगे तो आपने कढ़ाई की लिड नहीं लगानी। तो इसके ऊपर धनिया पत्ती डालेंगे। ये ग्रीन और येलो कॉम्बिनेशन बहुत ही ऑसम लगता है। तो अब हम गैस की फ्लेम को कर देते हैं ऑफ और इसे करते हैं सर्व। लीजिए, ये कटहल की सब्जी बनके तैयार है। सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्जी बनी है ये। जिस प्रकार से मैंने इसे बनाना बताया ये बहुत ही इजी है बनानी। आप इसे उस प्रकार से बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। आप मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।